दोस्तों, आज आए हैं गीज़र का रिपेयरिंग करने के लिए। तो ये गीज़र को जब खोल कर हमने देखा तो उसमें देखिए ये इस तरीके से जो है वायर जला हुआ मिला। तो वोल्टेज हाई होने की वजह से या थिम्बल कभी कमज़ोर रहते हैं, ढीले रहते हैं, उसकी वजह से शायद जला होगा। तो इसको ठीक कर देते हैं और उसके बाद फिर चेक करके देखते हैं कि चालू होता है कि नहीं होता है। तो देखिए हमने इसको पूरी तरीके से अच्छे से ठीक कर दिया है। इसमें थिम्बल वगैरह काट करके वायर सब नया लगा दिया गया है और अब इसको चालू करके देखते हैं। और बिल्कुल हमने एक बार चेक किया है, ये बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और सिर्फ वायरिंग का ही प्रॉब्लम था। तो वैसे तो हमारा सर्विस चार्ज बनता है इस जगह पर, लेकिन अब कस्टमर जो है हमारे प्राइम कस्टमर हैं, हमेशा हमको ही बुलाते हैं एसी, चिमनी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन सभी चीज़ों के लिए। तो ये छोटे से काम का इनसे कोई हम पैसा नहीं लेंगे। और इनका गीज़र जो है ठीक हो गया है, बिल्कुल बढ़िया तरीके से जो है काम कर रहा है।